हे फ्रेंड्स, हाउ आर यू। तो आज हम बनाने वाले हैं कॉर्न चाट। तो मैंने कॉर्न ले लिया है रोस्ट करके और आप हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। एंड देन अब हम इसमें लेमन जूस डालेंगे। हम इसे लेमन जूस को निकाल के अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर उससे हमारे लेमन में यानी हमारा जो कॉर्न है वो लेमन अच्छे से मिक्स हो जाएगा और अच्छा खट्टा टेस्ट आएगा। एंड देन अब हम मिक्स करेंगे ब्लैक सॉल्ट। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम लेंगे व्हाइट सॉल्ट एंड a pinch of red chili powder and mix it well. And our chaat is ready. Thank you for watching my video. Please like, subscribe my channel and give comment.